یعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شاہ نواز کی اور پراپرٹی کے پلیٹ فارم سے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہے۔ میرا نمبر 03214447808 سیکیور پراپرٹی کے پلیٹ فارم سے میں بات کر رہا ہوں۔ آج بہت سارے لوگوں کی فرمائش اور بہت سارے لوگوں کی ریکویسٹ کے ساتھ یہ میں ویڈیو بنا رہا ہوں۔ اس وقت ہم بیریا آرچرڈ فیز 2 میں کھڑے ہیں۔ یہ آپ کو جو سامنے گھر نظر آ رہا ہے یہ فیز 1 میں ہے، اور یہ والا جو ایریا ہے یہ فیز 2 میں ہے۔ جب آپ رائیون روڈ سے بیریا آرچرڈ کے گیٹ میں داخل ہوتے ہیں تو آپ کے جو لیفٹ سائڈ پہ سارا ایریا آتا ہے تھوڑا سا آگے جا کے، تو وہ آپ کو فیز 2 کہلاتا ہے، اور جب آپ رائٹ سائڈ پہ دیکھتے ہیں تو وہ فیز 1 ہے۔ یعنی کہ گیٹ 2 جو ہے اس کے لیفٹ سائڈ پہ فیز 1 ہے، سوری لیفٹ سائڈ پہ فیز 2 ہے اور رائٹ سائڈ پہ فیز 1 ہے۔ اس وقت میں آپ کو فیز 2 کا وزٹ کرواؤں گا۔ اس میں 5 اور 8 ملے کے پلاٹس ہیں، ان کی میں آپ کو ٹرانسفر فیسز اور ریٹس کے بارے میں بھی بتاؤں گا۔ یہ سارا جو ایریا ہے جہاں پہ او ایل سی بلاک بی لکھا ہوا ہے، یہ سارا فیز 2 میں آتا ہے۔ اسی میں وہ نئی ڈیل آئی تھی جو اے اور بی، او ایل سی بی اور او ایل سی اے میں لو کاسٹ میں آئی تھی، 21 لاکھ اور 22-23 لاکھ روپے کی جو ابھی ہو چکی ہے، تو اس کے بارے میں بھی میں بتاؤں گا۔ اور آج انشاءاللہ آپ کو سارا وزٹ کرواتا ہوں۔ بہت سارے لوگ جو ہے مسلسل مجھے کہہ رہے تھے کہ آپ فیز 2 کی ویڈیو بنائیں، تو آج میں فیز 2 کی ویڈیو بنا رہا ہوں۔ انشاءاللہ آپ کو سارا میں گائیڈ کروں گا، اور ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاؤں گا کہ یہاں پہ پلاٹس کی پرائز کیا ہے، اور اس وقت ہم جو ہے کس ایریے میں پھر رہے ہیں، اور اس ایریے کی کیا ویلیو ہے، وہ سارا کچھ میں آپ کو بتاؤں گا۔ بڑا خوبصورت اس کو مینٹین کیا ہوا ہے، بہت خوبصورت اس کو انہوں نے پودے شودے لگا کے اور ان کی مینٹیننس کر کے بڑا خوبصورت بنایا ہوا ہے۔ آئے ہم دیکھتے ہیں، آگے چلتے ہیں، میں آپ کو وزٹ کرواتا ہوں ٹوٹلی آج۔ اس میں میں آپ کو ایک اور چیز بتا دوں، اس میں اے بی سی سے لے کے جے تک جو ہے وہ بلاکس آتے ہیں فیز 2 میں۔ وہ یہ سامنے بھی لکھا ہوا ہے گیٹ 3 جو ہے گیٹ 2 اس طرف لکھا ہوا، گیٹ 1 میں جب آپ انٹر ہوتے ہیں تو اس کے رائٹ سائڈ پہ جو ہے وہ سارا ایریا بنتا ہے۔ یہ وہ ایریا ہے جس کی ہم آج ویڈیو بنائیں گے، جس کا میں بتا چکا ہوں کہ آج فیز 2 کے ایریا ہے۔ یہ مین بلیوارڈ ہے اس کی، یہ کافی دور تک سندر انڈسٹریل ایریا کی ایک روڈ ہے، وہاں پہ نالے کے اوپر اس طرف یہ جاتا ہے سارا ایریا۔ تو انشاءاللہ میں آپ کو آج سارا وزٹ کرواتا ہوں اس کا۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں، اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں۔ سبسکرائب کیجئے اور ہم آپ کو لیے چلیں گے آپ کی فیورٹ ویڈیو کی طرف۔ یہ ہم مین بلیوارڈ پر جا رہے ہیں، یہ میرے رائٹ سائڈ پہ ان کا آفس بھی فیز 2 کے اندر ہی ہے، اور اس کو ہم دیکھیں گے۔ اور ساتھ ہی مسجد بھی بنی ہوئی ہے۔ جتنی بھی بحریہ کی لاہور کی ٹرانسفرز وغیرہ ہوتی ہیں وہ اسی ایریے میں ہوتی ہیں، اور یہ میرے لیفٹ سائڈ پہ بھی بلاک جا رہا ہے، یہ ساؤتھرن ڈسٹرکٹ کے نام سے ہے۔ یہ ان کا آفس ہے، یہ مسجد ہے، یہ فیز 2 کے اندر ہے۔ یہ کچھ ایک دو پاکٹس اس میں آتی ہیں جو ابھی بیریا آرچرڈ کے پاس نہیں ہیں۔ یہ دیکھیں یہ والی جو پاکٹ ہے یہ ابھی پرائیویٹ ہے، یہ بیریا آرچرڈ کے پاس نہیں ہے۔ یہ ان کا کمرشل دیکھیں، یہ پلازے بن چکے ہیں۔ یہاں پہ 5 اور 8 ملے کے پلاٹس کا سائز ہے، جیسے کہ میں بتا چکا ہوں اے سے لے کے جے تک اس میں بلاکس آتے ہیں۔ 5 ملے جو پلاٹ ہے یہاں پہ اس کی منیمم پرائز 20 لاکھ روپیہ ہے، اور میکسیمم یہاں پہ پرائز 36 لاکھ روپیہ ہے 5 ملے کی۔ اور اسی طرح 8 ملے سٹارٹ ہوتا ہے 28 لاکھ سے، اور جاتا ہے تقریباً 52 لاکھ تک، یہ پلاٹ جو ہے وہ لوکیشن کے حساب سے جاتا ہے۔ یہ دیکھیں ادھر بھی کام ہو رہا ہے اس بلاک میں بھی۔ ابھی اس میں بہت سارے ایریاز ایسے ہیں جہاں پہ کام ہو رہا ہے۔ یہاں پہ 5 ملے کی ٹرانسفر فیس 65,000 ہے، اور 8 ملے کی ٹرانسفر فیس 1,15,000 ہے، 1,15,000 اس کی ٹرانسفر فیس ہے۔ میں آپ کو پھر بتا دوں کہ 5 ملے کی یہاں پہ پرائز جو ہے وہ 20 لاکھ سے سٹارٹ ہوتی ہے اور 36 لاکھ تک جاتی ہے۔
और इसी तरह अगर आप 8 मल्ले में आते हैं तो 8 मल्ले में 28 लाख की प्राइस से स्टार्ट होता है और 52 लाख तक जाता है। 5 मल्ले की जो ट्रांसफ़र फीस है वो 65,000 है और 8 मल्ले की 1,15,000 है, 1,15,000 इसकी ट्रांसफ़र फीस है। ये मैं उस रोड पे हूँ जो सीधा सुंदर रोड पे निकलता है, सुंदर इंडस्ट्रियल एरिया की तरफ रोड जाता है और इज्तमा रोड जो इज्तमा रोड कहलाता है उस तरफ भी जाता है। ये देखें LOC ब्लॉक डी आ गया है यहाँ पे। ये इस वक्त हम ब्लॉक डी के अंदर हैं, यहीं पे वो अपार्टमेंट्स वगैरह भी बने हुए हैं, वो भी मैं आपको फेज़ टू के अंदर जो बने हुए हैं उनको भी दिखा देता हूँ। ये पार्क बनी हुई है, इसमें बहुत खूबसूरत सी पार्क्स बनी हुई हैं फेज़ टू के अंदर, बैरिया ऑर्चर्ड फेज़ 1, 2, 3 के अंदर बड़ी अच्छी अच्छी पार्क्स भी बनी हुई हैं। और ये मैं वो एरिया है जो मैं आपको दिखाने के लिए आया हूँ स्पेशली, कि जो अपार्टमेंट्स वगैरह बने हुए हैं उनके बारे में मैं थोड़ा सा आपको गाइड करता चलूँ। ये देखें ये वामी विलास के नाम से अपार्टमेंट्स बने हुए हैं, ये 7 पार्क बनी हुई है। वैसे ये डी ब्लॉक LOC डी ब्लॉक है, ठीक है, इसी के अंदर ही पार्ट, इसमें 3 पोर्शन है, फर्स्ट फ्लोर, सेकंड फ्लोर और थर्ड फ्लोर। ये देखें ये सारे रेंट पे चढ़े हुए हैं, इसमें बहुत सारे अवेलेबल भी हैं, यहाँ रेंट का काफ़ी काम है। ये वामी विलास के नाम से हैं, ये 7 पार्क बनी हुई है और बड़े खूबसूरत हैं ये, अंदर डेकोरेट किए हुए हैं, यहाँ पर फैमिलीज़ वगैरह रह रही हैं और इतना इनकी हाइट भी नहीं है। अगर लोग थर्ड फ्लोर पे रहते हैं तो ये मसला नहीं है कि अगर आप रह रहे हैं, ये देखें ये बीच में पैसेज दिया हुआ है, इनकी बैक साइड है, ये इनकी फ्रंट साइड है, लोग रह रहे हैं यहाँ पे। ये बहुत खूबसूरत बने हुए हैं, ये अवामी विलास के नाम से हैं और यहाँ पे फर्स्ट फ्लोर, सेकेंड फ्लोर, थर्ड फ्लोर, 3 फ्लोर हैं इसके जो आप यहाँ पर ले के और रह सकते हैं। यहाँ पर रेंट जो है वो बड़ा मुनासिब है, यहाँ पर तकरीबन कोई 22-23 हज़ार रुपये से ले के वो फिर फर्स्ट फ्लोर, सेकंड फ्लोर, थर्ड फ्लोर और मेरे ख्याल में 16 हज़ार रुपये तक रेंट जाता है इसका। ये सारे वो अवामी विलास के नाम से हैं जो डी ब्लॉक के अंदर बने हुए हैं। घर बने हुए हैं, ये वो अपार्टमेंट्स हैं जिनके बारे में मैं आपको बता रहा था। ये देखिए ये बीच में पार्क भी बना हुआ है, ये वो सारे अपार्टमेंट्स हैं, ये बच्चों के खेलने के प्ले एरिया बना हुआ है, खूबसूरत सा इन्होंने एरिया जो है वो बनाया हुआ है, ये सारे अपार्टमेंट्स हैं। और बड़े खूबसूरत बने हुए हैं, ये नहीं है कि आप वो गवर्नमेंट के जैसे PTCL या जिसके बने होते हैं वैसे नहीं है, बड़ा खूबसूरत एरिया इनको मेंटेन किया हुआ है बकायदा इन्होंने। जब इन अपार्टमेंट से हमें आप आते हैं तो ऐसे लगता है जैसे आप किसी ओवरसीज वाली जगह पे आ गए हैं, बाहर इंग्लैंड या अमेरिका के जो फ्लैट्स होते हैं वैसे ही हैं सेम। बिजली, पानी, गैस सब कुछ मौजूद है यहाँ पे। गैस का थोड़ा सा इशू है, गैस नहीं है यहाँ पे, बाकी जो है वो सारा एरिया जो है डेवलप है। ये हम वापस उसी मेन बुलेवार्ड की तरफ चलते हैं, बाकी मज़ीद फिर मैं आपको आगे लेके चलता हूँ जे ब्लॉक की तरफ, तो वहाँ पे भी मैं आपको इसके बारे में गाइड करूँगा थोड़ा सा। ये हम वापस हो रहे हैं बाहर मेन बुलेवार्ड की तरफ निकल रहे हैं, ये सारा डी ब्लॉक है। यहाँ पे 5 और 8 मल्ले की प्लॉट की जो कटिंग है वो है ज़्यादातर। आज आपको मैं लेटेस्ट इसका विज़िट करवा रहा हूँ, आज फरवरी की 22 तारीख है जिसका मैं आपको आज विज़िट करवा रहा हूँ, फरवरी 22, 2019। ये लेफ्ट साइड पे भी मेरे ब्लॉक है,
मैं आपको आज सुंदर जो रोड है वहाँ तक लेके जाऊँगा। ये देखें, इसमें घर बने हुए, पोजेशन तो है इसमें। ये वो दूसरी पॉकेट है जिसका मैं जिक्र कर रहा था, जो गांव के साथ लगती है। ये अभी बहरिया ऑर्चर्ड के पास नहीं है। जस्ट मैं आपको आज विजिट करवा रहा हूँ। कुछ लोग मुझसे ये सवाल भी करते हैं कि बहरिया टाउन जो है वो उनकी प्राइजेस कम क्यों हो गई हैं। जैसे कि मैंने पहली एक वीडियो बनाई थी जिसमें फेज़ 3 और फेज़ 4 को मैंने डिस्कस किया था, उसमें फेज़ 3 की प्राइस और फेज़ 4 की प्राइस काफ़ी नीचे आई है। जो 10 मरले प्लॉट्स हैं वो 51 की बुकिंग थी, अब वो काफ़ी माइनस में जा रही है। इसी तरह फेज़ 4 में जो 8 मरले की बुकिंग है वो भी काफ़ी कम जा रही है, वहाँ पे जो माइनस में जा रही है, ठीक है, प्लस में नहीं है अभी। तो उसकी वजह पूछते हैं कि क्यों नीचे आ गया ये। आप सबको पता है कि सुप्रीम कोर्ट ने बहरिया के बारे में जो है वो थोड़ा सा सो मोटो लिया हुआ है, तो इस वजह से लोग जो हैं वो थोड़े से घबरा गए हैं और जल्दी जल्दी यहाँ से जो सेल कर रहे हैं और बाहर निकलने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन ऐसा नहीं है, अल्लाह बेहतर करेगा इंशाल्लाह। अभी वैसे राइट टाइम है इसको, इसमें इन्वेस्टमेंट करने का, क्योंकि प्राइजेज नीचे आई हुई हैं और लोग जो हैं यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करें तो ये उनको बहुत फ़ायदा दे के जाएगा। ये देखें, ये वाला एरिया ये गांव के साथ लगता है। ये दो रो ही हैं सिर्फ, बाकी जो है वो इस वाले एरिया में, इस साइड पे ज़्यादा है। ये वो जगह है जिसका थोड़ा सा गवर्नमेंट के साथ मसला बना था, बहरिया ऑर्चर्ड के साथ। ये महकमा गवर्नमेंट की जगह है, महकमा औकाफ़ की आई थिंक कह रहे थे कि ये जगह है। तो उन्होंने ये इस जगह में, ये देखें, ये रोड जो है उन्होंने यहाँ पे उखाड़ दिया है। पहले ये रोड बना हुआ था, अब ये थोड़ा सा मसला बना हुआ है इसमें। तो ये वो एरिया है, बाकी कोई किसी किस्म का इसमें मसला नहीं है। ये थोड़ा सा तकरीबन कोई 60-70 कनाल की जगह है, या इससे भी कम है मेरे ख्याल में, कि जो जिसका मसला बना हुआ था। अब वो देखें, ये इन्होंने उखाड़ दिया है। बहुत सारे लोग इसलिए भी डरे हुए हैं कि शायद बहरिया ऑर्चर्ड सारा ही वो गवर्नमेंट की जगह पर बना हुआ है, ऐसा नहीं है। ये ज़रूर है कि यहाँ पे कुछ एरियाज़ LDS अप्रूव्ड नहीं है, ज़्यादातर जो है वो अप्रूव्ड भी हैं, कुछ नहीं भी अप्रूव्ड है। तो मैंने कई वीडियोस में बताया हुआ है कि जब आप किसी जगह पे चीज़ लेते हैं उसका तरीकाकार ये है LDA का, LDA से कंफर्म करने का, कि जब वहाँ पर टैक्सेस गवर्नमेंट के लगते हैं ना तो इट्स मीन के वो अप्रूव्ड है, और जब वो टैक्सेस नहीं लगते तो इट्स मीन के वो नहीं अप्रूव्ड है। तो इसमें कुछ एरिया ईस्टर्न ब्लॉक है या फेज़ 1 है वो अप्रूव्ड है, ठीक है। फेज़ 2 जो है वो उसमें ज़्यादातर एरियाज़ नहीं प्रूव है। तो आज मैं आपको ये सारा गाइड कर रहा हूँ, साथ साथ आपको A to Z मैं आपको एज़ इट इज़ सच बता रहा हूँ। बहुत सारे लोग वीडियोस बनाते हैं उसमें बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो बताते नहीं हैं। ये देखें, ये जगह जो है प्राइवेट है सारी, बहरिया ऑर्चर्ड के साथ लगती है फेज़ 2 के साथ। तो ये लिहाजा जो है वो बहरिया ऑर्चर्ड की नहीं है। ये जो बाउंड्री वॉल आपको सामने नज़र आ रही है ये बहरिया ऑर्चर्ड की है, ठीक है। इसके उधर जो है ब्लॉक बने हुए हैं, उधर भी हम चलते हैं, मैं वो भी आपको दिखाता हूँ। ये एक ब्लॉक में अल्टरनेट रोड दे दिया है इन्होंने, ठीक है। पहले उस रोड से हम जाते थे, ये अल्टरनेट रोड दे दिया है ड्यू टू वो गवर्नमेंट की डिगिंग की वजह से। गवर्नमेंट ने अपनी जगह जो है रिकवर करने की वजह से वहाँ जो रोड को उखाड़ दिया है, ठीक है। इस वजह से इस ये देखें, ये वो रोड है जो मैंने आपको बताया था कि ये डिगिंग हो चुकी है यहाँ पर, ठीक है। ये गवर्नमेंट का रोड था, ये इन्होंने रोड जो है वो उखाड़ दिया सारा ही। तो इन्होंने ये अल्टरनेट रोड जो है ये दिया हुआ है साथ। देखिए, ये एरिया सारा डेवलप हो चुका है। इस वक्त हम जो है वो जी ब्लॉक से गुजर रहे हैं। इसके बाद जे ब्लॉक भी आएगा, वो भी मैं आपको विज़िट करवाऊँगा। ये जी ब्लॉक है, यहाँ पर पोजेशन मौजूद है, लोग यहाँ पे घर बना रहे हैं। ये देखें, ये सामने एक घर बन रहा है, घर तो काफ़ी बने हुए हैं यहाँ पे। मैं जस्ट आज आपको जिन लोगों के खदशात हैं वो जस्ट दिखाने आया हूँ, कि बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि बहरिया ऑर्चर्ड शायद सारा ही गवर्नमेंट के जगह पे बना हुआ है, ऐसा नहीं है। थोड़ी सी जगह है जो मैंने आपको दिखाई है वो बनी हुई है। ये देखें, ये फिर हम उसी रोड पर आ गए हैं, ये उन्होंने कवर किया हुआ है कि हो जाएगा मसला क्लियर, क्योंकि ये गवर्नमेंट ने यहाँ पे अब कोई डिपार्टमेंट वगैरह तो बना नहीं सकती। यही जगह जो है वो गवर्नमेंट ने बहरिया ऑर्चर्ड को ही देनी है। ये देखिए, ये खूबसूरत एरिया है। यहाँ पे मैं थोड़ा सा खड़ा होके तो आपको गाइड करता हूँ। देखें, ये इस वक्त हम मोर चौक में खड़े हैं, जो जी ब्लॉक के पास है, जे और जी ब्लॉक के पास है।
ये सी व्यू रिसोर्ट साइड भी इस साइड पे है, उस साइड पे भी हम चलते हैं। मैं दिखा के लाता हूँ आपको, ये एरिया देखिए कितना खूबसूरत और इनको कितना मेंटेन किया हुआ है। ये जी ब्लॉक है सामने, जहाँ पे हम घर वगैरह बना सकते हैं, यहाँ पे पोजीशन है, ठीक है। यहाँ पे लोकेशन के हिसाब से प्राइस है जो मैं बता चुका हूँ, फिर भी मैं आपको फिर गाइड कर देता हूँ। बहुत सारे लोग कहते हैं कि आप प्राइस नहीं बताते, हालांकि मैं काफ़ी दफ़ा प्राइस बताता हूँ, शायद वो पूरी वीडियो नहीं देखते, इस वजह से उनको प्राइस की समझ नहीं आती। 5 मरले यहाँ 20 लाख से ले कर तकरीबन 32-35 लाख तक यहाँ पर जाता है 5 मरले, ठीक है। मैक्सिमम 32 लाख 35 लाख तक, बहुत आउट क्लास प्लॉट हो तो 35 लाख तक चला जाता है, नहीं तो 32 तक रहता है। इसी तरह 8 मरले का जो है वो 28 लाख से स्टार्ट होता है और 52 लाख तक जाता है। 8 मरले का प्लॉट 28 लाख से लेके 52 लाख तक जाता है। आगे भी मैं आपको विज़िट करवाता हूँ और चलता हूँ। ये देखें, ये सामने खूबसूरत पार्क बना हुआ है, ये बहुत खूबसूरत पार्क बना हुआ है, ये भी मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखें, ये सी व्यू रिसोर्ट को रास्ता जाता है, हम इस तरफ जा रहे हैं। ये एच ब्लॉक है, लो कॉस्ट एच ब्लॉक, LCO लो कॉस्ट एच ब्लॉक है, हम उस तरफ जा रहे हैं। ये मैंने बताया आपको ABCDEFGHIJ तक ये ब्लॉक्स जाते हैं। आई ब्लॉक नहीं है इसमें, जे ब्लॉक, एच और जे ब्लॉक है। ये सारा एरिया बहरिया ऑर्चर्ड का है और डेवलप एरिया है। ये देखें, ये सामने लिखा हुआ है साइट फॉर सी व्यू रिसोर्ट, यहाँ पे रिसोर्ट बनना है, ठीक है। वो अभी डेवलप नहीं हुआ, अभी बनना है, जब बन जाएगा तो इंशाल्लाह मैं आपको उसका भी विजिट करवाऊँगा आपको। इस जगह पे बनना है, ठीक है। ये हम एच ब्लॉक में इस वक्त विज़िट कर रहे हैं। ये वो एरिया जो उन्होंने छोड़ा हुआ है सी व्यू रिसोर्ट के नाम से, वो किस तरह डेवलप होगा वो आगे जाके पता चलेगा। अभी तो हमें इस चीज़ का नहीं पता कि किस तरह का बनाएंगे, क्या डिज़ाइन होगा, लेकिन जो भी डिज़ाइन करेंगे बड़ा खूबसूरत डिज़ाइन करेंगे इसको। ये एच ब्लॉक में है, बाकी मज़ीद हम आगे चलते हैं, आगे भी आपको थोड़ा सा गाइड करता हूँ मैं जाके। हम बहरिया ऑर्चर्ड की जो मेन सबसे बड़ी पार्क है, ये तकरीबन 92 कनाल्स पे मुहित है। ये बहुत बड़ी पार्क है, बहुत बड़ा राउंड बोर्ड है, ये राउंड बोर्ड के अंदर पार्क बनाई हुई है, ठीक है। सामने आपको अगर आपको बोर्ड नज़र आ रहा है तो ये जे ब्लॉक, LOC जे ब्लॉक का है। ये साथ ही इधर से हम आए हैं, ये एच ब्लॉक है, ठीक है, ये जी ब्लॉक है और ये सामने जो है वो जे ब्लॉक है। उसके दरमियान में फिर ये आता है राउंड बोट। ये 92 कनाल्स पर ये पार्क बना हुआ है, वो सामने प्लाजा बन रहा है जिसमें कार पार्किंग वगैरह का भी इंतज़ाम किया जा रहा है, ठीक है। उसके बाद वो सामने मस्जिद है, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ, मैं एंड तक आपको लेके जाऊँगा आज। ये वो पार्क है जो बहुत खूबसूरत बना हुआ है, बारिश की वजह से इसमें पानी खड़ा हुआ है, बारिश हुई है रात बहुत ज़्यादा, इस वजह से यहाँ पर पानी खड़ा हुआ है। तो ये बहुत खूबसूरत पार्क बनाया हुआ है, तो यहाँ से मैं आपको आगे लेके चलता हूँ, आगे भी आपको विज़िट करवाता हूँ। इसमें काफ़ी जगहों पे घर बने हुए हैं, पोजेशन है, यहाँ पे लोग ये शायद डर गए हैं यहाँ पे कि शायद पता नहीं क्या होने वाला है। तो आपको पता है मीडिया तो इस तरह की खबरें देता रहता है, जी वो हो गया ये हो गया, ऐसे नहीं होता। जो मैंने आपको जगह दिखाई है सिर्फ वो गवर्नमेंट की जगह है, बाकी कोई जगह जो है इसमें गवर्नमेंट की नहीं है, बाकी सब बहरिया ऑर्चर्ड के अंडर है और उन्होंने ख़रीदी हुई है, बकायदा इसको डेवलप किया हुआ है, ठीक है। और मैं आपको मज़ीद आगे जो है वो लेके चलता हूँ। ये देखें, LOC जे ब्लॉक जो है यहाँ पे आ गया, ये वो जिसके बारे में मैं बता रहा था आपको, ये पार्क बहुत बड़ा पार्क है, 92 कनाल्स पे ये बना हुआ है। ये वीडियो आप बहुत सारे भाई जो है मुझे बार बार कह रहे थे कि आप बहरिया ऑर्चर्ड फेज़ 2 की वीडियो नहीं बना रहे, प्लीज़ आप उसकी वीडियो बनाएं। ये मैं आज उनके लिए वीडियो बना रहा हूँ, होप सो ये सारी वीडियो वो देखेंगे और अगर जिनके प्लॉट हैं इंशाल्लाह वो खुश भी होंगे कि उन्होंने अच्छी जगह पे प्लॉट दिया है। डरने वाली कोई बात नहीं है, थोड़ा सा मुश्किल वक़्त ज़रूर है, आस्ता आस्ता ये भी कवर हो जाएगा इंशाल्लाह।
वैसे भी ओवरऑल ही देखा जाए तो प्रॉपर्टी पे जो पाकिस्तान में थोड़ा सा स्लम्प आया हुआ है, टैक्सेस बहुत ज़्यादा लगा दिए गए जिसकी वजह से स्लम्प आ गया, अदरवाइज जो है वो सही ही जा रहा है सारा काम। ये वो सामने प्लाजा बन रहा है। बहरिया ऑर्चर्ड या बहरिया की सबसे खूबसूरती की बात ये होती है कि जब ये ब्लॉक बनाते हैं तो मस्जिद वहाँ लाजमी बना देते हैं। बहुत सारी सोसाइटीज़ मैंने ऐसे देखी हैं जो आबाद भी हो चुकी होती हैं लेकिन वहाँ पे मस्जिद नहीं बनाते। इनका सबसे अच्छी बात यह है कि कोई भी ब्लॉक बनाते हैं उन ब्लॉक्स के दरमियान में या ब्लॉक्स के करीब जो है मस्जिद लाजमी बना देते हैं, क्योंकि हम मुसलमान हैं। ये सबसे पहले हमें ये चीज़ इस चीज़ की ज़रूरत होती है कि हम अपनी जगह अपनी इबादत कर सकें जाके। कोई भी नॉन मुस्लिम है वो सबसे पहले अपनी इबादत को तरजीह देते हैं। तो हम मुसलमान होने के नाते कोई भी सोसाइटी ओनर है उनके लिए भी मेरी रिक्वेस्ट होती है कि आप कोई भी चीज़ अगर बनाते हैं तो सबसे पहले मस्जिद बनाएं, ताकि मस्जिद होगी तो लोग भी जल्दी आबाद हो जाएंगे इर्द गिर्द। तो ये मस्जिद की बरकत से होता है। ये देखें इन्होंने बड़ी खूबसूरत मस्जिद बनाई हुई है, इसका मैं आपको थोड़ा सा खड़े होकर विज़िट करवाता हूँ। बहुत खूबसूरत मस्जिद बनी हुई है। ये जे ब्लॉक के अंदर है ये वाली। ये जे ब्लॉक है। ये देखें ये हम उस रोड के पास आ गए। ये देखें ये सामने बोर्ड लगा हुआ है। इस तरफ अगर आप लेफ्ट साइड पे जाएंगे तो ठोकर नियाज बेग और रायबंड आ जाएगा, और आप राइट साइड पे जाते हैं तो मुल्तान रोड और सुंदर रोड की तरफ ये जा रही है रोड। वो सामने आपको गाड़ियाँ भी नज़र आ रही हैं आते जाते। ये सामने भी ब्लॉक बना हुआ है। ये देखें मेंटेनेंस वगैरह तो है यहाँ पर, ठीक है, और बड़ा खूबसूरत इन्होंने इसको मेनटेन किया हुआ है बना हुआ है। ये देखें पार्क बना हुआ है, बच्चे खेल रहे हैं इसमें। ये लैंड भी सारी इनके अंडर है। ये वो गेट नंबर 3 है जिसका मैं आज जिक्र कर रहा था। ये फेज 2 का गेट है जो सुंदर इंडस्ट्रियल एरिया की तरफ से हम एंटर होते हैं, सुंदर रोड की तरफ से एंटर होते हैं। ये वो सामने रोड है, बहरिया ऑर्चर्ड का बोर्ड भी लगा हुआ है। ये सुंदर रोड है। ये मेरे गेट के एंटर होते साथ ही ये इन्होंने छोटा सा जू चिड़ियाघर बनाया हुआ है। देखिए बड़ा खूबसूरत मेंटेन किया हुआ है, बहुत अच्छा ज़बरदस्त किस्म के इन्होंने एंट्रेंस के साथ ही जू बनाया हुआ है। जब आप रायवन रोड से दाखिल होते हैं तो वो भी बहुत खूबसूरत है। अगर आप सुंदर रोड से सुंदर इंडस्ट्रियल एरिया की तरफ से या इजतमा वाली रोड्स के एंटर होते हैं तो वो भी इन्होंने बड़ा खूबसूरत मेंटेन किया हुआ है। ये देखें ये बड़ी खूबसूरत बहुत आला किस्म की रोड बनाई हुई है, ठीक है। ये वो गेट है जिसके एंटर होते हैं हम। इसको 5 नंबर गेट किया हुआ है। 5 नंबर गेट इस वजह से भी किया हुआ है कि फेज़ 3 और फेज़ 4 का भी गेट इसी में काउंट होता है, ठीक है। इस बहरिया ऑर्चर्ड के फेज़ 1 और फेज़ 2 को 3 गेट लगते हैं, ठीक है। 2 जो रायवन रोड पर हैं और 1 जो है ये वाला गेट है। सिक्योरिटी बहुत अच्छी है। बहुत सारे सवालों के मैंने आपको जवाब दे दिए हैं, और अगर आपको मज़ीद कोई सवाल करना है तो मेरा नंबर स्क्रीन पे भी चल रहा होता है। वैसे भी मैं 03214447808 नंबर है मेरा, तो आप मुझे कॉल करें, मैसेज करें, व्हाट्सएप करें, मैं आपको फौरन जो है उसका रिप्लाई भी करूँगा। इंशाल्लाह आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। जिन लोगों को नहीं पता, जो लोग यूट्यूब पर नहीं आते उनको व्हाट्सएप कर दें, ताकि लिंक व्हाट्सएप कर दें यूट्यूब का, ताकि उनको भी सारी इन्फॉर्मेशन पहुँच सके।
होप सो ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और आप मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। Ben suçlu soldum, kötü oldum, sen olma diye.